Hello students, so our next topic under cardiovascular system is the circulation of blood. So हम लोग circulation of blood पढ़ेंगे, जिसमें main दो circulation के बारे में पढ़ेंगे बेटा हम लोग. First one is the pulmonary circulation and second one is the systemic or general circulation. So the circulation of the body round the body is a continuous process. Circulation जो है कभी भी stop नहीं होता. And for convenient, it is described in two parts. First is the pulmonary circulation and second one is the systemic or general circulation. So firstly, we will deal with the pulmonary circulation. So what is pulmonary circulation? This is the circulation of blood from the right ventricle of the heart to the lung and back to the left atrium. So underline this point, that is, this is the circulation of blood from the right ventricle of the heart to the lung and back to the left atrium. So जो circulation है blood का, वो right ventricle से pulmonary artery के through कहाँ जाता है, heart lungs में जाता है. और lungs में जब वो oxygen ले लेता है, so then return back होता है through the pulmonary vein to the left side of the heart. Okay, so in the lungs, carbon dioxide is excreted and oxygen is absorbed. So first is the pulmonary artery or trunk carrying deoxygenated blood leaves the upper part of the right ventricle of the heart. It passes upward and divides into left and right pulmonary artery at the level of the fifth thoracic vertebra. So सबसे पहले हम पढ़ेंगे pulmonary artery के बारे में, जो right side of the ventricle से निकलता है, है ना. और ये deoxygenated blood जो है right side of the heart से ले करके जाता है lungs में, ठीक है. So it leaves the upper part of the right ventricle, है ना. So आपका जो right ventricle का जो upper part है, वहाँ से ये हो करके जाता है and it passes upward and divided into left and right pulmonary artery. So जो pulmonary artery और pulmonary trunk है, so वो जो है two parts में divide होती है, because उसको दोनों lungs में enter करना है. So right and left two branches में वो क्या होती है, divide होती है. और कौन से level पे वो divide होती है, that is level of the fifth thoracic vertebra. Now next is the left pulmonary artery. So left pulmonary artery runs to the root of the left lung, where it divides into two branches, one passing into each lobe. So left pulmonary artery जो है, जाहिर सी बात है, left side के lungs में enter करती है. और हमको पता है कि left side का जो lung होता है, वो दो lobes में divided है. So each जो lobe में enter करने के लिए, वो again two branches में divide होती है. Each branch enters into the each lobe of the lung. Now the right pulmonary artery passes to the root of the right lung and divides into two branches. The larger branch carries blood to the middle and lower lobes and the smaller branches to the upper lobe. So जो right pulmonary artery है, जाहिर सी बात है right है, so right side of the lung में enter करती है. और ये भी आपके two branches में क्या होती है, divide होती है. So जो large branch होती है उसकी, that carries middle और lower lobe, जो right side का जो lobe है, वो three lobes में divided है. So जो large branch होती है pulmonary artery की, वो middle और lower lobe को blood supply provide करती है. और जो smaller branch होती है, वो upper lobe of the lung को ब्लड सप्लाई प्रोवाइड करती है, उसमें एंटर करती है डिऑक्सीडेटेड ब्लड को लेकर के. विद इन द लंग दिस आर्टरीज डिवाइड्स एंड सब डिवाइडेड इनटू स्मॉलर आर्टरीज, आर्टेरियोल्स एंड दी कैपिलरीज. सो लंग्स के अंदर जाने के बाद जो आर्टरीज हैं, वो सब डिवाइड होती है स्मॉलर आर्टरीज में, आर्टरीज जो है आर्टेरियोल में, और आर्टेरियोल जो है वो कैपिलरीज में डिवाइड होती है. द एक्सचेंज ऑफ गैसेस टेक्स प्लेस बिटवीन द कैपिलरी ब्लड एंड द एयर इन द एल्वियोलाई. सो जो गैसेस का एक्सचेंज होता है, वो कहाँ पर होता है, एल्वियोलाई ऑफ द लंग. इन ईच लंग द कैपिलरीज कंटेनिंग डी ऑक्सीजनेटेड ब्लड मर्जेस इन टू द प्रोग्रेसिवली लार्ज वेन्यूल्स एंड इवेंचुअली फ्रॉम टू पल्मोनरी वेन्स. सो आपका जब ऑक्सीजनेटेड ब्लड आपका जब एल्वियोलाई में एक्सचेंज हो जाता है गैसेस का, सो क्या होता है, वहाँ पर आपका डीऑक्सीजनेटेड ब्लड जो है कन्वर्ट हो जाता है ऑक्सीजनेटेड ब्लड में. और जब वापस ये जो कैपिलरीज हैं, वो डिवाइड होकर आपका क्या बना था, आर्टरीज, आर्टेरियोल एंड कैपिलरी बना था कैपिलरी बेड में. एल्वियोलाई के पास जब गैस एक्सचेंज हुआ, उसके बाद एक्सचेंज के बाद ये जो वेसल्स हैं, वो अगेन मर्ज हो जाती हैं, जुड़ जाती हैं. और जुड़ने के बाद वो आपका पल्मोनरी वेन, जैसे वो आर्टरीज, आर्टेरियोल और कैपिलरीज बनी थी, तो प्रोग्रेसिवली वो आपका वेन्यूल बनता है. जुड़ने के बाद कैपिलरी और वेन्यूल्स बनने के बाद क्या बन जाता है, वो पल्मोनरी वेन बन जाता है, ठीक है. सो नेक्स्ट, अब
पल्मोनरी वेन के बारे में पढ़ेंगे. सो टू पल्मोनरी वेन्स लीव्स ईच लंग रिटर्निंग ऑक्सीजनेटेड ब्लड टू द लेफ्ट एट्रियम ऑफ द हार्ट ड्यूरिंग एट्रियल सिस्टोल. दिस ब्लड इज पम्प्ड इनटू द लेफ्ट वेंट्रिकल एंड ड्यूरिंग वेंट्रिकुलर सिस्टोल इट इज फोर्स्ड इनटू द एओर्टा एंड द फर्स्ट आर्टरी ऑफ द दैट इज द फर्स्ट आर्टरी ऑफ द जनरल सर्कुलेशन. सो अब जो वेन्स ऑक्सीजनेटेड ब्लड लेकर के लंग से बाहर को निकल रही है वो दो निकलती है, दो पल्मोनरी वेन्स निकलती है, एक राइट और एक लेफ्ट साइड से निकलती है. बट बोथ जो पल्मोनरी वेन्स है वो आपका ऑक्सीजनेटेड ब्लड लेकर के लेफ्ट एट्रियम में एंटर करती है और वहाँ पर जा करके पूरे ब्लड को क्या करती है, लेफ्ट एट्रियम में ड्रेन कर देती है. नाउ जब एट्रिया का सिस्टोल होता है, दैट मीन्स जब एट्रिया का कॉन्ट्रैक्शन होता है, एट दैट टाइम द ब्लड जो होता है पंप हो जाता है किसके अंदर में, एट्रियम से वेंट्रिकल्स के अंदर में. एंड आफ्टर द वेंट्रिकल सिस्टोल, जब वेंट्रिकल्स कॉन्ट्रैक्ट होते हैं, सो फोर्सफुली जो ब्लड है वो एओर्टा में क्या होता है, एंटर करता है. और एओर्टा जो है आपका फर्स्ट आर्टरी बोलते हैं हम लोग, महाधमनी करके आपने पढ़ा हुआ होगा हिंदी में. सो दिस इज़ द फर्स्ट आर्टरी ऑफ द जनरल सर्कुलेशन. सो दिस इज़ ऑल अबाउट द पल्मोनरी सर्कुलेशन. इट कंटेन्स पल्मोनरी आर्टरी एंड द पल्मोनरी वेन्स विच कैरीज ऑक्सीजनेटेड एंड द डीऑक्सीजनेटेड ब्लड टू द हार्ट एंड फ्रॉम द हार्ट टू द लंग. ओके, सो दिस इज़ द फर्स्ट सर्कुलेशन ऑफ द ब्लड. नाउ सेकेंड इज द सिस्टमिक और जनरल सर्कुलेशन. सो जाहिर सी बात है सिस्टमिक जो सर्कुलेशन होता है वो आपका एओर्टा जो महाधमनी निकली वहाँ से शुरू होता है. ओके, सो द ब्लड पम्प्ड आउट फ्रॉम द लेफ्ट वेंट्रिकल इज कैरिड बाय द ब्रांचेस ऑफ द एओर्टा. ठीक है, सो जो ब्लड कैरी हो रहा है सिस्टमिक सर्कुलेशन के थ्रू, है ना. सो आपका सबसे पहले जो वेंट्रिकल से ब्लड को पंप कर रहे हैं कहाँ पर बेटा, एओर्टा में अराउंड द बॉडी एंड रिटर्न्स टू द राइट एट्रियम ऑफ द हार्ट बाय द सुपीरियर एंड द इन्फीरियर एम वेना क्या. सो ऑक्सीजनेटेड जो ब्लड होती है वो एओर्टा के थ्रू हार्ट से बाहर निकलती है और लेफ्ट साइड से बाहर को निकलती है सिस्टमिक सर्कुलेशन में और वापस रिटर्न होती है डीऑक्सीजनेटेड ब्लड ले करके किसके थ्रू, सुपीरियर एंड द इन्फीरियर वेना केवा के थ्रू. ठीक है, हम डायग्राम में देखेंगे उसको. ओके, नाउ नेक्स्ट द सर्कुलेशन ऑफ द ब्लड टू द डिफरेंट पार्ट ऑफ द बॉडी विल बी डिस्क्राइब्ड इन ऑर्डर इन विच देयर आर्टरीज ब्रांच ऑफ द एओर्टा. सो जो सिस्टमिक सर्कुलेशन है या जनरल सर्कुलेशन है, जब एओर्टा से ब्रांचेस निकलते हैं तो वो किधर किधर को जा रही है, एओर्टा के कितने ब्रांचेस हुए हैं, उसके अकॉर्डिंग उनको डिफरेंट ब्रांचेस में क्या किया गया है, एओर्टा के ब्रांचेस को डिवाइड किया गया है. तो उसके अकॉर्डिंग हम लोग जो है जनरल या फिर सिस्टमिक सर्कुलेशन के बारे में पढ़ेंगे. सो द मेजर ब्लड वेसल, ठीक है, सो द मेजर ब्लड वेसल दैट इज आर्टरी कैरीज द ऑक्सीजनेटेड ब्लड दैट इज कॉल्ड द लार्जेस्ट आर्टरी ऑफ द बॉडी. है ना, याद रखना हमेशा फिलअप में आ सकता है, एओर्टा इज द लार्जेस्ट आर्टरी ऑफ द बॉडी. The two largest vein, the superior and inferior vena cava, returns blood from the all body parts to the heart. ये हमने पढ़ा था वेना केवा के थ्रू क्या होता है, वो वापस रिटर्न हो जाता है हार्ट को. ठीक है, नाउ नेक्स्ट एओर्टा. सबसे पहले हम लोग पढ़ेंगे किसके बारे में, मेजर ब्लड वेसल दैट इज द एओर्टा. द एओर्टा बिगिन्स एट द अपर पार्ट ऑफ द लेफ्ट वेंट्रिकल एंड आफ्टर पासिंग अपवर्ड फॉर अ शॉर्ट वे इट आर्चेस बैकवर्ड एंड टू द लेफ्ट. अब क्या हो रहा है, लेफ्ट वेंट्रिकल से जो एओर्टा एंड बाहर की ओर निकल रही है, हार्ट से बाहर निकल रही है ऑक्सीजनेटेड ब्लड लेकर के बॉडी पार्ट्स को प्रोवाइड करने के लिए. सो जैसे ही आपका एओर्टा है वो अपवर्ड होती है, ऊपर की ओर पास होती है और थोड़ी दूरी पर जाने के बाद इट आर्चेस, वो क्या बनाती है, एक आर्च बनाती है, टर्न हो जाती है, है ना. इट आर्चेस बैकवर्ड पीछे की ओर एंड टू द लेफ्ट, लेफ्ट साइड को क्या होती है, वो मुड़ जाती है ना, और वो एक आर्च ऑफ एओर्टा बनाती है. इट देन डिसेंड बिहाइंड द हार्ट थ्रू द थोरासिक कैविटी और लिटिल टू द लेफ्ट ऑफ द एओर्टा थोरासिक वर्टिब्रा. उसके बाद क्या होता है, आपका जैसी बिहाइंड ऑफ द हार्ट आने के बाद इट देन डिसेंड बिहाइंड द हार्ट, है ना. डिसेंड होता है, आर्च बनाया और उसके बाद वो धीरे धीरे क्या होता है, डिसेंड मतलब कि ऊपर गया फिर वो मुड़ गया और उसके बाद फिर डिसेंड होता है, दैट मीन्स वो कहाँ आता है, नीचे की ओर आता है ना. और कहाँ तक, अ लिटिल टू द लेफ्ट ऑफ द थोरासिक वर्टिब्रा के लेफ्ट तरफ थोड़ा सा आता है. एट द लेवल ऑफ द 12th थोरासिक वर्टिब्रा इट पासिस बिहाइंड द डायफ्राम देन डाउनवर्ड्स इन द अबडोमिनल कैविटी टू द लेवल ऑफ द 4th लंबर वर्टिब्रा वेयर इट डिवाइडेड इनटू द राइट एंड द लेफ्ट कॉमन इलियम
एक आर्टरी। अब क्या हो गया, अब ये नीचे की ओर आ रहा है, ऊपर गया एसेंडिंग एओर्टा, फिर वो मुड़ गया, आर्च बनाया दैट इज़ आर्च ऑफ एओर्टा, और उसके बाद वो वापस नीचे आया दैट इज़ कॉल्ड द डिसेंडिंग एओर्टा। और जब वो डिसेंड होता है तब डायफ्राम जो है, जिस पर लंग्स जो है बेस कर रहा है, उसको भेदते हुए पेनेट्रेट करते हुए वो कहाँ पर जाता है, थोरेसिक कैविटी से एब्डोमिनल कैविटी में एंटर करता है, ठीक है। और आपका फोर्थ लंबर वर्टिब्रा के पास वो अगेन दो भाग में डिवाइड हो जाता है और वो बन जाता है राइट एंड द लेफ्ट कॉमन इलियक आर्टरीज। नाउ थ्रू आउट इट्स लेंथ द एओर्टा गिव्स ऑफ न्यूमरस ब्रांचेस, जहाँ से वो शुरू हुआ है वहाँ से लेकर के आगे तक वो नंबर ऑफ ब्रांचेस देता है अपना, है ना। कुछ जो रहता है पेयर्ड ब्रांचेस रहता है, मतलब जोड़ियों में रहता है, और कुछ जो रहता है वो अनपेयर्ड रहता है दैट इज़ आपका सिंगल रहता है, ठीक है। सो बहुत सारे एग्जाम्पल यहाँ पे दिया है पेयर्ड ब्रांचेस का, ठीक है। आपका राइट एंड लेफ्ट के अकॉर्डिंग उसको हम लोग नेमिंग करते हैं। और फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे दिया है रीनल आर्टरी, दो किडनी है तो एक राइट साइड है तो एक लेफ्ट साइड है, तो दोनों वहाँ पर जाती है। और सिंगल आपका आर्टरी के बारे में बताया दैट इज़ अनपेयर्ड ब्रांच है, जो सिंगल आर्टरी है, और वो है आपका सीलिएक आर्टरी। द एओर्टा विल बी डिस्क्राइब्ड हियर अकॉर्डिंग टू इट्स लोकेशन। सो लोकेशन के अकॉर्डिंग उसको दो पार्ट में डिवाइड किया गया है, थोरासिक एओर्टा एंड दी एब्डोमिनल एओर्टा। सो जब एओर्टा जो है हार्ट से बाहर की ओर निकल रही है, इस डायग्राम में आप लोग देखिए, है ना, क्या हो रहा है, दैट इज़ दी एसेंडिंग एओर्टा, उसके बाद ये आर्च हो गया दैट इज़ आर्च ऑफ एओर्टा, उसके बाद ये डिसेंड हो रहा है दैट इज़ डिसेंडिंग एओर्टा। अब ये है डायफ्राम, है ना। अब डायफ्राम से ऊपर की ओर ये थोरासिक एओर्टा है बेटा, और डायफ्राम से नीचे जब आ जाता है दैट इज़ दी एब्डोमिनल एओर्टा। सो एसेंडिंग एओर्टा, आर्च ऑफ एओर्टा एंड देन डिसेंडिंग एओर्टा, डिसेंडिंग एओर्टा डायफ्राम से नीचे जाती है। सो आपका दो कैविटी हो गई, दैट इज़ ऑल दी थोरासिक कैविटी एंड दिस इज़ दी एब्डोमिनल कैविटी। जो तो जो एओर्टा आपके थोरासिक कैविटी में दैट इज़ कॉल्ड दी थोरासिक एओर्टा, और जो एब्डोमिनल कैविटी में दैट इज़ कॉल्ड दी एब्डोमिनल एओर्टा। सो द फर्स्ट जो पार्ट है दैट इज़ द थोरासिक एओर्टा, उसके बारे में हम लोग पढ़ेंगे। दिस पार्ट ऑफ द एओर्टा लाइज अबो द डायफ्राम एंड इट्स डिस्क्राइब्ड इन थ्री पार्ट्स। मैंने बताया आपको डायग्राम में, असेंडिंग जो ऊपर गया, फिर कर्व हुआ दैट इज सेकेंड पार्ट दैट इज आर्च ऑफ एओर्टा, एंड नीचे की ओर आया दैट इज़ डिस्क्राइब्ड एज द डिसेंडिंग एओर्टा इन द थोरैक्स। सो वन बाय वन इन एओर्टास के बारे में हम लोग पढ़ेंगे। सो दिस इज़ द शॉर्ट, फर्स्ट इज़ द असेंडिंग एओर्टा, दिस इज़ द शॉर्ट सेक्शन ऑफ द एओर्टा दैट राइजेज from the heart. It is about 5 centimeter long and lies well protected behind the sternum. So ascending aorta जो होता है एक short section है, हमने diagram में देखा था, आप पीछे video करके देख सकते हैं, short section of the aorta है और arise होता है heart से। इसका length जो है ascending aorta का that is the 5 centimeter long and lies well protected behind the sternum, जो हमारा anterior chest में mediastinum में जो sternum bone है उसके just पीछे होता है, वो होता है ascending aorta. So the right and the left coronary arteries आर इट्स ओनली ब्रांचेस, है ना। जैसे ही वो हार्ट से निकल रही है, क्योंकि अब आपके हार्ट को भी ब्लड सप्लाई चाहिए, क्योंकि हार्ट कंटिन्यूसली क्या कर रहा है, ब्लड को पंप कर रहा है। सो आपका असेंडिंग एओर्टा से सबसे फर्स्ट ब्रांच निकलता है दैट इज़ दी राइट एंड लेफ्ट कोरोनरी आर्टरी, है ना। ये राइट एंड लेफ्ट कोरोनरी आर्टरी जो है हार्ट को एंटर करती है बेटा, और हार्ट के मसल्स को एंडोमेट्रियम, मायोमेट्रियम, पेरीमेट्रियम, आपका जो हार्ट मसल्स हैं उसमें एंटर करती है, और उसको ब्लड सप्लाई ऑक्सीजन और न्यूट्रिशन और फ्लूइड जो है वो क्या करती है, प्रोवाइड करती है। सो राइट एंड लेफ्ट कोरोनरी आर्टरी जो है एसेंडिंग एओर्टा का ही क्या है बेटा, ब्रांच है। दे अराइज फ्रॉम द एओर्टा जस्ट अबो द लेवल ऑफ द एओर्टिक वॉल। आपको पता है लेफ्ट वेंट्रिकल से जब एओर्टा ओपन होता है तो आपका लेफ्ट वेंट्रिकल से एओर्टा में ओपन होने के लिए एक वैल्व है जिसको हम लोग बोलते हैं एओर्टिक वॉल। तो एओर्टिक वॉल के जस्ट ऊपर आपका दो ब्रांचेस देता है असेंडिंग एओर्टा दैट इज़ कॉल्ड द राइट एंड द लेफ्ट कोरोनरी आर्टरी। और ये जो कोरोनरी आर्टरी है ये एंटर करती है मायोकार्डियम ऑफ द हार्ट में, और उसको क्या करती है, ब्लड सप्लाई प्रोवाइड करती है। नाउ सेकेंड इज़ द आर्च ऑफ एओर्टा। सो आर्च मतलब कर्विंग जो पोर्शन है थोरासिक कैविटी में एओर्टा का, दिस इज़ अ कंटिन्यूशन ऑफ द असेंडिंग एओर्टा, है ना। अब आपका असेंडिंग एओर्टा ऊपर की ओर गया और थोड़ा सा लेफ्ट साइड की ओर कर्व हो गया, सो इट इज़ कॉल्ड द आर्च ऑफ एओर्टा। इट बिगिन्स बिहाइंड द मैनुब्रियम ऑफ द स्टर्नम। आपका स्टर्नम का तीन पार्ट है, आपने बोन में पढ़ा है, द अपर मोस्ट पार्ट इज़ कॉल्ड द मैनुब्रियम, द मिडिल पोर्शन इज़ द बॉडी एंड द लोवेस्ट पोर्शन इज़ कॉल्ड द ज़िफाइड प्रोसेस। याद आ रहा है, आपने बोन में पढ़ा था। सो जो अपर मोस्ट पोर्शन दैट इज द मैनुब्रियम ऑफ द स्टर्नम, वहां से जो आर्च ऑफ एओर्टा है वो कंटिन्यू होता है असेंडिंग एओर्टा से।
एंड देन रन अपवर्ड बैकवर्ड्स एंड टू द लेफ्ट इन फ्रंट ऑफ द ट्रैकिया. सो जो आर्च ऑफ एओर्टा है जस्ट आपका कर्विंग पोर्शन है मैनुब्रियम ऑफ द स्टर्नम के पास से लेफ्ट साइड को, और वो अपवर्ड रन करता है, बैकवर्ड पीछे की ओर रन करता है टू द लेफ्ट इन फ्रंट ऑफ द ट्रैकिया. ठीक है, आपका ट्रैकिया के फ्रंट में क्या करता है, वो ट्रैवल करता है, देन पासिस डाउनवर्ड, और वहाँ से फिर बेटा वो क्या करता है, नीचे की ओर आ जाता है, डाउनवर्ड आ जाता है टू द लेफ्ट ऑफ द ट्रैकिया एंड इज कंटिन्यूअस विद द डिसेंडिंग एओर्टा. और जब वो लेफ्ट साइड आ करके नीचे की ओर मुड़ जाता है तब वो बन जाता है आपका डिसेंडिंग एओर्टा, यानी कि नीचे की ओर आने वाली एओर्टा. ठीक है, थ्री ब्रांचेस राइजेस फ्रॉम इट्स अपर एस्पेक्ट. सो अब आर्च ऑफ एओर्टा है उससे थ्री ब्रांचेस आपकी अराइज होती है. फर्स्ट ब्रांच इज द ब्रेकियोसिफेलिक आर्टरी और ट्रंक, सेकेंड जो ब्रांच है दैट इज द लेफ्ट कॉमन कैरोटिड आर्टरी, और जो थर्ड ब्रांच है दैट इज द लेफ्ट सबक्लेवियन आर्टरी. सो आर्च ऑफ एओर्टा के ब्रांचेस को हम इस डायग्राम में देख लेंगे. ठीक है, यहाँ पर ये देखिए आपका फर्स्ट जो दिया है दैट इज द आर्च ऑफ एओर्टा, सॉरी आपका ये असेंडिंग एओर्टा है, ये आर्च बना. ठीक है, और ये डिसेंडिंग एओर्टा है. ठीक है, सो ये फर्स्ट ब्रांच, ये सेकेंड ब्रांच और ये थर्ड ब्रांच. ठीक है, सो व्हाट इज द नेम ऑफ दिस फर्स्ट ब्रांच, दैट इज इट इज द फर्स्ट ब्रांच दैट इज द ब्रेकियोसिफेलिक आर्टरी. सेकेंड ब्रांच इज नेम एज कॉमन कैरोटिड आर्टरी एंड थर्ड ब्रांच इज नेम एज लेफ्ट सबक्लेवियन आर्टरी. सो देयर आर थ्री ब्रांचेस ऑफ आर्च ऑफ एओर्टा, ब्रेकियोसिफेलिक आर्टरी, कॉमन कैरोटिड आर्टरी एंड द लेफ्ट सबक्लेवियन आर्टरी. सो द फर्स्ट ब्रांच दैट इज ब्रेकियोसिफेलिक आर्टरी इज अबाउट 4 to 5 centimeter लॉन्ग एंड पासिस ऑब्लिकली अपवर्ड बैकवर्ड एंड टू द राइट. ओके, सो 4 to 5 centimeter लंबा है ब्रेकियोसिफेलिक आर्टरी जो है, और ये ऑब्लिकली पासवर्ड होता है जैसे हमने डायग्राम में देखा, बैकवर्ड जाता है पीछे साइड को और राइट साइड को जाता है. ठीक है, एट द लेवल ऑफ द स्टर्नोक्लेविकुलर जॉइंट इट डिवाइडेड इनटू द राइट कॉमन कैरोटिड आर्टरी एंड द राइट सबक्लेवियन आर्टरी. सो डायग्राम में हम लोग एक बार देखेंगे, है ना, आपका जो ब्रेकियोसिफेलिक आर्टरी है ये वाली है. That is the brachiocephalic artery. ठीक है, ना इसमें टू ब्रांचेस है, ये फर्स्ट ब्रांच है और ये आपका सेकेंड ब्रांच है. सो आपका जब brachiocephalic artery से दो ब्रांच निकला, ये फर्स्ट और ये सेकेंड. सो फर्स्ट ब्रांच है राइट कॉमन कैरोटिड आर्टरी एंड जो सेकेंड ब्रांच है दैट इज़ दी सबक्लेवियन आर्टरी. सो फर्स्ट जो brachiocephalic artery है वो राइट साइड को टर्न होती है और वो दो ब्रांचेस देती है. फर्स्ट इज़ दैट ब्रांच दैट इज़ कॉल्ड दी कॉमन कैरोटिड आर्टरी एंड दिस वन इज़ द सेकेंड ब्रांच दैट इज़ कॉल्ड दी सबक्लेवियन आर्टरी. नाउ द सेकेंड पार्ट ऑफ द एओर्टा इन द थोरैक्स दैट इज़ द डिसेंडिंग एओर्टा इन द थोरैक्स. दिस पार्ट इज कंटिन्यूअस विद द आर्च ऑफ एओर्टा एंड बिगिन्स एट द लेवल ऑफ द फोर्थ थोरैसिक वर्टिब्रा. इट एक्सटेंड्स डाउनवर्ड्स ऑन द एंटीरियर सर्फेस ऑफ द बॉडीज ऑफ द थोरैसिक वर्टिब्रा टू द लेवल ऑफ द 12th थोरैसिक वर्टिब्रा वेयर इट पासिस बिहाइंड द डायफ्राम टू बिकम द अबडोमिनल एओर्टा. सो जो डिसेंडिंग एओर्टा है जब आर्च जो है नीचे डाउनवर्ड हो जाती है कंटिन्यू, सो आपका आर्च नीचे की ओर कंटिन्यू होता है तो वो कहलाता है आपका डिसेंडिंग एओर्टा. सो डिसेंडिंग एओर्टा जब थोरैसिक कैविटी में है तो हम उसको थोरैसिक एओर्टा बोलते हैं, और जब अबडोमिन को क्रॉस करके नीचे चले जाती है तब वो क्या कहलाता है आपका अबडोमिनल एओर्टा कहलाती है. सो आपका ये एक्सटेंड होता है डाउनवर्ड एंटीरियर सर्फेस ऑफ द बॉडीज ऑफ द वर्टिब्रा. सो आपका पोस्टीरियर पार्ट में वर्टिब्रल कॉलम है, है ना, सो उसके बॉडीज ऑफ द वर्टिब्रा से कंटिन्यू होता है, और एट द लेवल ऑफ 12th थोरैसिक वर्टिब्रा, है ना, जब बारवा वर्टिब्रा के पास आता है थोरैसिक कैविटी के, सो वो डायफ्राम से नीचे अबडोमिन में क्या करता है, एंटर करता है, और तब वो फिर अबडोमिनल एओर्टा बन जाता है. द डिसेंडिंग एओर्टा इन द थोरैक्स गिव्स ऑफ मेनी पेयर्ड ब्रांचेस विच सप्लाइज द वॉल एंड द ऑर्गन्स ऑफ द थोरैसिक कैविटी. सो डिसेंडिंग एओर्टा से भी बहुत सारे ब्रांचेस निकलते हैं बेटा, और वो अगेन फिर क्या करता है आपके थोरैसिक कैविटी के बहुत सारे एरियाज में ब्लड सप्लाई प्रोवाइड करता है. ठीक है,
सो यहाँ पे जब डायग्राम में आप देखेंगे थोरैसिक एओर्टा डिसेंडिंग एओर्टा से बहुत सारे ब्रांचेस निकल रहे हैं, ब्रोंकियल आर्टरी है जो ब्रोंकियोल्स को जाएगी सप्लाई करने के लिए, थोरैसिक एओर्टा है ना, और आपका आर्च नीचे की ओर देखेंगे इंटरकोस्टल आर्टरीज आपको दिखाई दे रही है ना, फिर आपका इसोफेजियल आर्टरीज जो है वो क्या हो रही है आपको दिखाई दे रही है। ठीक है, एक बार मैं हाईलाइट करके दिखा देती हूँ आप लोगों को। सो दिस इज़ दी थोरैसिक एओर्टा, ये जो नीचे की ओर आ रहा है डायफ्राम तक है। ठीक है, उसके बाद आपका फर्स्ट इसमें देखिए आपकी ब्रोंकियल आर्टरीज है, ब्रोंकियल आर्टरीज ब्रोंकियोल्स को सप्लाई करेगी, फिर आप देखिए यहाँ पे इंटरकोस्टल आर्टरीज है और इसोफेजियल आर्टरीज है, डायफ्राम के जस्ट ऊपर की ओर ये सारी आर्टरीज हैं जो कि ब्रांचेस हैं थोरैसिक एओर्टा के। नाउ नेक्स्ट इज़ द अबडोमिनल एओर्टा। अब जो एओर्टा का ब्रांच अबडोमिनल कैविटी में एंटर कर गया दैट इज़ कॉल्ड द अबडोमिनल एओर्टा। द अबडोमिनल एओर्टा इज़ अ कंटिन्यूएशन ऑफ द थोरैसिक एओर्टा। द नेम चेंजेस व्हेन द एओर्टा एंटर्स द abdominal cavity by passing behind the diaphragm at the level of 12th thoracic vertebra, है ना। सो आपका 12th thoracic vertebra के पास से हमने पढ़ा कि diaphragm से नीचे आ जाता है thoracic aorta और वो फिर बन जाता है आपका abdomen में enter करने के बाद abdominal aorta। It descend in front of the vertebral column to the level of the fourth lumbar vertebra where it divides into right and left common iliac artery। और जब वो descent होता है abdominal aorta तो आपका फोर्थ लंबर वर्टीब्रा के पास आने के बाद वो राइट एंड लेफ्ट कॉमन इलियक आर्टरी में क्या होता है डिवाइड हो जाता है, और इससे भी बहुत सारे जो ब्रांचेस हैं वो क्या होते हैं अराइज होते हैं एब्डोमिनल एओर्टा से। कुछ पेयर्ड ब्रांचेस होते हैं बेटा और कुछ जो होते हैं वो क्या होते हैं आपके अनपेयर्ड ब्रांचेस होते हैं। सो मैं डायग्राम से इसको एक बार फिर से आप लोगों को दिखाती हूँ। सो डायग्राम में हम लोग देख लेंगे, यहाँ पर देखिए आपका डायफ्राम से जैसे ही नीचे आया है सो एओर्टा जो है कन्वर्ट हो गया है थोरैसिक एओर्टा से अबडोमिनल एओर्टा में, और उसके बाद आपका ये है आपका 12th वर्टीब्रल बॉडीज के पास है ना। सो यहाँ पर आपके पीछे में आप लोगों को दिख रहा होगा वर्टीब्रल बॉडीज़ है। सो ये 12th वर्टीब्रल बॉडी के पास आपका जो डायफ्राम से नीचे एंटर करने के बाद अबडोमिनल एओर्टा में क्या होता है वो कन्वर्ट हो जाता है, और उसके बाद उसमें से बहुत सारे पेयर्ड ब्रांचेस जो लेफ्ट और राइट गई है वो पेयर्ड ब्रांचेस हैं, और जो अकेले अकेले दिख रहा है आपको वो है आपका अनपेयर्ड ब्रांचेस। सो डायफ्राम से नीचे के आने के बाद यहाँ पर देखिए आपका लेफ्ट किडनी की ओर गई है, राइट किडनी की ओर गई है, तो लेफ्ट किडनी की ओर जो गई है वो लेफ्ट रीनल आर्टरी, जो राइट किडनी की ओर गई है वो राइट रीनल आर्टरी है ना। सुप्रा रीनल ग्लैंड्स दिख रहे हैं आपको है ना, ये तो इसको जो सप्लाई कर रही सुप्रा रीनल आर्टरी है ना, और उसके बाद आपका नेक्स्ट है आपका अनपेड ब्रांचेस के बारे में हम लोग पढ़ेंगे। सो आपका ये देखो यहाँ पर एक सीलेक आर्टरी आपको दिखाई दे रहा है जो अकेले है, सुपीरियर मिजेंट्रिक आर्टरी है जो अकेले है, अनपेड ब्रांच है। ठीक है, सो दीज आर दी अनपेड ब्रांचेस। ओके, नाउ जब हम थोड़ा सा नीचे आते हैं सो देखिए यहाँ पर ये है आपका फोर्थ लंबर वर्टीब्रा पीछे, तो उस लेवल पे जो एओर्टा है वो राइट एंड लेफ्ट टू पार्ट्स में क्या हो जाती है डिवाइड हो जाती है, और यहाँ पर डिवाइड होने के बाद जो राइट साइड की ब्रांच है एओर्टा की एब्डोमिनल एओर्टा की दैट इज़ कॉल्ड दी कॉमन इलियक आर्टरी, राइट कॉमन इलियक आर्टरी एंड इधर का क्या कहलाता है आपका लेफ्ट कॉमन इलियक आर्टरी। सो इलियक आर्टरी में क्या होता है बेटा वो डिवाइड हो जाता है। ठीक है, सो ये डायग्राम अच्छे से देख लेंगे आप लोग एओर्टा के ब्रांचेस के बारे में। ठीक है, क्लियर। सो आपका एओर्टा के बारे में हमने आज पढ़ा। सो फर्स्ट इज़ द असेंडिंग एओर्टा, आर्च ऑफ एओर्टा एंड डिसेंडिंग एओर्टा एंड उसके वेरियस ब्रांचेस के बारे में। सो इतना आज पढ़ेंगे। ओके।